should I look? Where should I look? Yeah, okay. Well, the app is called Jio Guru and इसमें talent contest होने वाला है and इसमें pageant होने वाला है, so I'll be part of the pageant, Jio King and Queen, where me and Arbaaz will be judging the contest. So they are coming up with 4 programs already and I'm already part of 1. So I'll be the jury for Jio King and Queen, which is happening, like today is the launch, and I'll be coming for the finale round because the semi finale is happening in Dubai. So I'll be part of Mumbai final round. I'll come for that. So yeah. What do you want to say about the collaboration between you and Jio? Well, I know Shomu since a really long time because I just finished a web series with them called The Birthday Gift, which will be coming in different app, not Jio Guru. Jio Guru ke sath mera first time association hai, but Shomu, who has come up with this whole idea of the app, I've already worked with him before, and very soon The Birthday Gift will be releasing. And this time I've come as a jury, so we thought why not, because it's a time where digital media has gone to another level. So I am doing few more web series, so I thought it's always good to be part of something which is like this, and it's an app, so like I'm totally hooked to all the apps these days, be it other apps. So I'm not going to talk about other apps, but yeah, it's a digital world, so it's an honor to be part of Jio Guru. जब आपको अप्रोच किया गया कि जो है वेब के ऊपर जो है पेजेंट होने वाला है, तो कितने एक्साइटेड हुए और मतलब कैसे ऑन बोर्ड आया, थोड़ा सा बताइए. See, you know, like I have been judging off late a lot. I judged many pageants in the past, but never ever where I judged a pageant which was to do with the app. डिजिटल मैंने नहीं कुछ ऐसा किया था. डिजिटल फर्स्ट टाइम मैं ऐसा कुछ करने जा रही हूँ जिसमें मुझे जजिंग करने का मौका मिल रहा है. और जब मुझे न्योता मिला इस चीज़ का, तो मैंने सोचा व्हाई नॉट, बिकॉज न्यू टैलेंट्स, न्यू पीपल हु वांट टू कम अप ऑन लाइव, दे डोंट गेट द अपॉर्चुनिटीज़. फॉर एग्जाम्पल, दे आर कमिंग अप विद द टैलेंट कॉन्टेस्ट, द सिंगिंग कॉन्टेस्ट. तो उसमें क्या होता है कि अक्सर न्यू कमर्स को क्यू में खड़ा होना पड़ता है, लाइन में खड़ा होना पड़ता है कि हमें सिंगिंग में आगे जाना है. तो हम क्यू में खड़े होके, काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं, अलग अलग शहरों से आते हैं, कई लोगों को तो मौका ही नहीं मिल पाता है. सो इन दी ऐप ऑल यू हैव टू डू इज़ यू जस्ट हैव टू रजिस्टर योर सेल्फ, यू जस्ट हैव टू यू नो गो ऑनलाइन, फिल अप द एंटायर फॉर्म, एंड देन दे विल शॉर्टलिस्ट ऑल द बेस्ट कंटेस्टेंट्स. फिर उसमें से कुछ 24-25 कंटेस्टेंट जो शॉर्टलिस्ट होते हैं, फिर उनको चांस मिलता है. एंड दैट्स हाउ ऐप समथिंग इज़, इट्स समथिंग लाइक फास्ट लाइफ में कितनी अच्छी चीज़ें हो गई हैं, डिजिटल हो गया, सब कुछ फास्ट फास्ट हो गया है. ऐसा नहीं है कि आपको फॉर्म भरना है, आपको क्यू में लगना है. सो या, इट्स अ ह्यूज प्लेटफॉर्म फॉर न्यू कमर्स एंड पीपल हु रियली डोंट गेट अपॉर्चुनिटीज कम टू कम अप इन लाइफ. सो इट्स रियली गुड फॉर देम. जी, सी, इट्स, आई पर्सनली फील इट्स रियली ईजी टू जज समवन, बट वेन समबडी एल्स इज जजिंग यू, यू नो, इट बिकम्स मोर डिफिकल्ट. But then at the same time, when I'm judging, I'm equally nervous because many contestants, they have a lot of hopes from the jury, from the judges, that probably they will come up, probably they'll get come first, second or third. But they have hopes. But then at the same time, it's easy to judge. Lekin koi aapko judge kare, bahut difficult hota hai. To maine preparation to kuch nahi ki hai. But yeah, I thoroughly believe in talent. Main khud chote shehar se hoon. I'm from Saharanpur. It's from UP. I'm born in Saharanpur and I've come up with lot of difficulties in my life because it's not easy where we people get lot of opportunities और हमें मौका नहीं मिलता है. यहाँ तक मुंबई तक आना और अपना मकाम हासिल करना, यही अपने आप में एक बड़ी चीज़ होती है. और कोई भी छोटे शहरों से ऊपर आता है तो मुझे बहुत खुशी होती है, क्योंकि मुंबई माया नगरी है, लोग सपने लेकर यहाँ आते हैं कुछ बनने के लिए. I'm just gonna be myself. I don't know about the chemistry, but he's a great guy, and I'm hoping that this judging platform turns out to be full of entertainment, and we do some kind of justice, and we are not mean to the contestants. Hey, Tainat, also on what basis are you going to judge the contestant? See, when you are judging a beauty pageant, definitely you see good looks, you see beauty, you see how a person looks. But at the same time, I personally feel that beauty is not just about the looks which you have on the face.
it's about the whole persona, the personality. It's about the way you carry yourself. It's also about beauty of the brain. People many times they ask me about, okay, Kainat, what do you think is your best feature or your best asset? I don't think I have a beautiful asset or a beautiful feature. I think my beautiful asset or my feature is my brain. So I would like to rank that as the prior, this thing when I'm judging any contestant, not merely just the looks. It has to be the whole personality which has to stand out when I'm judging. Okay, lastly, Kainat, jo hai India Pakistan ka match hai, kitna excited hai aap? I don't watch matches. I don't watch TV much. Any wishes for Team India? I am all there for Team India because, see, as a child, I was always a sports person. I played basketball, I played badminton all my life, but then was never into cricket. But then, yeah, cricket is something like people worship in India. And I'm all game and all votes for Team India. Besides, do this well. Would you like to share something like upcoming projects with us? Yes, I just finished The Birthday Gift with Shomu, which is going to come in different app altogether. That's a psychotic thriller. And apart from that, I have done a comedy film called The Kitty Party, which is a Punjabi film. And it's been directed by Nav Bajwa with all like good cast of Punjab, Jaswinder Bhalla, Gurpreet Kuggi, Upasana Singh. So beautiful cast of Punjab, and that's releasing on the 4th of October. Apart from that, I'm doing Deepak Tijori's film, which is starting in August, and we're shooting in London for that. And I just finished last schedule, not last schedule, but then few days are more left for Khali Bali, which is a horror comedy. And the few days which are left, we'll be going to Lucknow in July. We are finishing that, which is a horror comedy. And I'm playing a very important role called Sanjana. So the whole Khali Bali is happening around Sanjana. So I'm really looking forward to Khali Bali also this year. So you said that you're doing some web series. Yes. If you would like to tell us about that. Yeah, the web series which I did with Shomu, it's called The Birthday Gift. And it's a psychotic thriller. If you know, like Urmila Mantodkar's film, Pyar Tune Kya Kiya, thodi usse milti julti hai, thodi alag bhi hai. There is a love story, there is psychotic element, then there is a college scenes. So mix and match, like I'm playing two, three variations of roles in one web series. And I'm really looking forward to The Birthday Gift because it's something like I've not done before. And I never thought I'll do it this year, but then it's challenging to do The Birthday Gift than Khali Bali, which is totally different. Because The Birthday Gift is a psychotic thriller and then Khali Bali is a horror comedy. And I love watching horror films, I love doing comedy, so I'm getting to do all of that in 1 year. And also it's a Father's Day as well. Today is? What are your plans on this Father's Day? When is it? Today? Tomorrow. I wish all the fathers in the world a very happy Father's Day. I love fathers. Kisi ke bhi parents ho, chahe wo father ho, chahe mother ho, I just respect elders and अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करनी चाहिए बच्चों को तो आई थरली फील आई एम वर आई एम वेर आई एम वेर वर आई एम गोइंग इन माई लाइफ इट्स बिकॉज ऑफ माई पेरेंट्स एंड देयर ब्लेसिंग्स सो आई विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी फादर्स डे टू ऑल द फादर्स इन द वर्ल्ड थैंक यू डन Thank you.
या फर्स्टली कॉन्ग्रेचुलेशंस, इन्होंने एक नया ऐप शुरू किया है और इसमें एक यंग, नॉट यंग, बेसिकली टैलेंट को चांस मिलता है. तो सिंगिंग का है, इवन ब्यूटी का, यू नो ब्यूटी पैजेंट इज ऑल्सो समथिंग दैट दे आर डूइंग. सो इट्स अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी एंड द बेस्ट थिंग इज दैट जनरली आप किसी भी टैलेंट कॉन्टेस्ट में जाते हैं तो आपके ऑडिशंस होते हैं, थोड़ा आपको ट्रैवल करना पड़ता है, आपका एक्सपेंस होता है. सो इन दिस यू कैन जस्ट अपलोड योर वीडियोस एंड यू कैन गिव योर क्लिप्स विल बी वॉच्ड एंड दे विल बी जज्ड एंड इट बिकम्स एन इजी वे टू यू नो लाइक टू गेट. सो इट्स वेरी द फैसिलिटी इज फैंटास्टिक. So from semi-final, yeah, and then there are obviously there's a competition and from the semi-finals, Lalit ji and me will be the judges and that's how it's going to be. So once the talent is shortlisted, I will be a judge on one of their shows. Ambassador, judge करना कितना मुश्किल होने वाला है, especially singing show है और उसके बाद pageant भी है, तो उसके बारे में बताइए उसके लिए कितने prepared हैं आप judging के लिए? Yeah, I think अभी अच्छी आवाज़ पहचानना, आई गेस सबके पास एक इतना तो ईयर है कि दे कैन टेल कि व्हाट अ गुड वॉइस इज एंड हु अमंग्स द वंस दैट आर कम्पीटिंग, किसकी आवाज़ या किसने कौन सा गाना, कितना मुश्किल गाना कितने आसानी से गाया है, तो वो एक अंदाज़ा हो गया इतने सालों में कि ये कॉम्पिटिशन को जज वी कैन डू. प्लस वी हैव एन एक्सपर्ट विद अस म्यूजिक में, आई लुक एट इट इन अ डिफरेंट वे, ही वुड लुक एट इट यू नो मे बी बारीकी से देख सकते हैं, लेकिन ओवरऑल इट विल बी इंटरेस्टिंग जजिंग एंड लाइक आई सेड टैलेंट में एवरीबडी इज एक्चुअली अ विनर. कितनी बार ऐसा होता है कि कोई एक शो में विनर होता है वो सक्सेसफुल हो जाता है, लेकिन जो प्रॉब्ली सेकेंड थर्ड आते हैं या जो जीतते नहीं है वो भी कभी कभी जिंदगी में बहुत सक्सेसफुल हो जाते हैं. तो वी विश ऑल ऑफ देम ऑल द वेरी बेस्ट. दिस इज जस्ट अ वे ऑफ एट दैट पॉइंट इन टाइम एंड दैट डे हु डज वेरी वेल. पहली बार शो वेब पर आने वाला है तो वो कितना इजी और डिफिकल्ट होगा आप लोगों के लिए स्पेशली जज करना? जैसे सर ने भी कहा कि कुछ चुनिंदा सिंगर्स होंगे जिसको आप लोग जज करने वाले हैं, तो जज पहली बार जो है वेब पर आने वाला है, तो ये आपका सवाल जो है ना कि पहली बार वेब पे आ रहा है तो उसको जज करना कितना आसान या मुश्किल होगा, वो तो इट्स द सेम थिंग. इट्स लाइक कि हम एज एन एक्टर, हमसे पूछा जाता है कि आप वेब पे एक्टिंग कर रहे हो तो कितना मुश्किल है. एक्टिंग एक्टिंग है, वही सेटअप होता है, वही स्टूडियोज होते हैं, वही आपको डायलॉग बोलने पड़ते हैं, वो सिर्फ उसका फॉर्मेट और उसका मीडियम अलग होता है. सिमिलरली जज हम सिंगर्स को वैसे ही करेंगे, वो वेब के लिए अलग थोड़ी गाते हैं कि अभी वेब के लिए तो मेरा गाना थोड़ा अलग होगा और ये टीवी के लिए तो मैं गाना अलग गाऊंगा या फिल्म के लिए होगा तो अलग गाऊंगा. वो सब एक जैसा ही गाते हैं, हम एक जैसा ही जज करेंगे उनको. वो प्लेटफॉर्म जो है वो वेब वेब पे आएगा, दैट्स अबाउट इट. सर आपसे जानना चाहेंगे, सर आपसे जानना चाहेंगे अरबाज जो है दो शो को जज करने वाले, क्या आइडिया था अरबाज को ऑन बोर्ड लाने का, कैसे कोलैबोरेशन हुआ? अरे क्या, मेरा दुकान बंद कर रहा है यार. ले लिया बस आगे बढ़ो. सर कैसा एक्सपीरियंस था अरबाज के साथ? एक्चुअली सर का अभी होगा एक्सपीरियंस, होगा एक्सपीरियंस होगा और अभी तक एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है. और सर के लिए प्लस पॉइंट जो है ना, सर के अंदर थ्री पर्सनलिटीज है, एक है डायरेक्टर, एक है प्रोड्यूसर, एक है एक्टर. तो इससे ज्यादा सिंगर भी है, वो भी निकलेगा. वो आपको बता दो, इनको सिंगिंग भी बहुत अच्छी आती है. सिंगिंग भी है, आपने वो देखा होगा कपिल शर्मा का शो, उसमें थोड़ी बहुत पोल खोली थी. अभी तो बहुत से गूगलीज फेंक रहा हूँ मैं. और सैर के साथ लोलित जी का कॉम्बिनेशन इससे ज्यादा अच्छा क्या हो सकता है? बिल्कुल, लेकिन इस बार मुन्नी का बदनाम नहीं होगा, मुन्नी का नाम होगा. योग गुरु कब का लास्ट है, मुझे याद है अगर मैंने योग गुरु, सॉरी योग गुरु है ना, हाँ कहा था लास्ट, मुझे याद है मैंने कब कहा था, किसी को कहा था योग गुरु? अच्छा ऐसा तो कुछ याद नहीं है मुझे, याद है लेकिन मैंने पड़ोसन में सुना था इसको जियो गुरु. Well, I am here to support Jio King and Queen, which is a beauty pageant, and definitely singing. तो मैं नहीं कर सकती हूँ judge. So I am here to support the pageant because I have done that thing in the past. But app के लिए मैंने ऐसा कुछ नहीं किया था. And nowadays digital बहुत आगे जा चुका है. तो मुझे बहुत अच्छा लगा जब मुझे न्योता मिला कि मैं पैजेंट को जज करूँ ऐप के लिए, जियो गुरु के लिए. सो आई थॉट वाई नॉट, एंड आई ऑलरेडी डन वन वेब सीरीज विद शोमू इन द पास्ट विच इज़ अबाउट टू रिलीज. एंड सी पैजेंट इज समथिंग, इट्स रियली डिफिकल्ट टू जज,
sometimes we can probably sit here and judge people, but then when you are getting judged, it becomes even more difficult. So as I said earlier, I'm not going to judge the contestants just on the merits of good looks. It's also about the whole persona, the personality, and the brain, like how you're presenting yourself. So my association with this entire thing comes with the brain. So, yes. I was a successful actor, director, producer, host, or a judge. Or something else. We are not singing baki hai abhi. अभी तक तो मैं बाथरूम से बाहर निकला नहीं हूँ. एक बार बाथरूम से बाहर आ गया ना, फिर आप देखो. अच्छा, इनके साथ गाया है मैंने. इन्होंने हमारी फिल्म का गाना किया था ना, मुन्नी बदनाम है. तो वो दबंग टू किधर है भैया, किधर है, कहाँ है तू, कहाँ से कहाँ चली गई दुनिया, तू खत्म हो गया. 3 की शूटिंग चल रही है. हाँ, अभी दबंग के बारे में बाद में बात करेंगे. अरे अभी ये सारे सवाल यहीं पर, इनके बारे में पूछो, जियो गुरु के बारे में. वाह, एक और वाह वाह, समझ के बाहर है पब्लिक के. एक बार बोला कि यहाँ पर, दूसरे ने बोला तीसरा भी. अच्छा, भारत के बारे में भी जवाब दूं मैं. अच्छा, ये अच्छा है, ये अच्छा ही बात बोली. तो इट डिपेंड्स ऑन द राउंड्स ना, इट ऑल्सो डिपेंड्स, देर मस्ट बी अ कपल ऑफ राउंड्स. आई थिंक दे आर फॉर्मेटिंग द शो, वी विल डिस्कस दैट. सो देर विल बी अ क्वेश्चन आंसर थिंग, देर विल बी हाउ दे वॉक, देर पर्सनैलिटी, हाउ दे कंडक्ट देमसेल्व्स, their confidence. So there will be a lot of things. So it'll be judged on all. Just like how regular beauty pageants are judged, you know. Arbaaz, mera sawal thoda sa alag hone wala hai, I'm sorry. Nahi, rehne do. Abhi pooch, right hai. Bola, cricket ke baare mein jawab dunga. Kuch kehna chahenge India ka match hai, bahut zyada excitement hai logon mein. कल है इंडिया पाकिस्तान का मैच, तो सब अपना काम वाम बंद कर दो, जाके आराम से 3 बजे के बाद शुरू करो देखना. इट विल बी ग्रेट फन. सो आई एम रियली एक्साइटेड. इट विल बी अ कड़ाके का मैच, एंड ऑफ कोर्स इंडिया शुड कम अप एज विनर्स, बट आई होप इट्स अ वेरी गुड कॉन्टेस्ट. मजा आना चाहिए. एंड आई होप इट डजंट रेन टुमारो. हां यार, रेन नहीं होना चाहिए. रेन स्पॉइल एट लीस्ट 4-5 मैचेस इन दिस वर्ल्ड कप. राइट, I'll try to see the match with him only. तो मजा आएगा, because he is also a great cricket fan. सर, आपको भी बहुत शौक है क्रिकेट का और बहुत आर्डेंट. तो हम साथ में देखेंगे एंड मजा आएगा. ललित सर, जैसे अरबाज आपके साथ जज करने वाले हैं, तो क्या आपका कुछ गाना गवाने का प्लान है अरबाज से, क्योंकि अरबाज ने बोल दिया है कि अब जो है वो सिंगिंग में भी एक्सप्लोर करना चाहते हैं. देखिए, ये मेरे एकदम दिमाग में बात है, लेकिन मैं उसी वक्त करना चाहता था. आपने यही बोल खोल कहा किया जर्नलिज्म तूने. मगर कुछ ऐसा करना चाहूंगा मैं कि अरबाज गाए और मैं साथ में बजाऊं, ऐसा कुछ हम लोग प्लान करें जरूर. सर, दो लाइन अगर जियो सिंगिंग स्टार में मिला. हाँ, जियो स्टार, जियो सिंगिंग स्टार. That I don't know, है? नहीं, मुझे नहीं मालूम है. कौन सा गाना लिखा अभी तक उन्होंने? नहीं नहीं यार, तो आप बताओ कौन सा गाना लिखा है, तो मैं बोलो ना. आप पेंटिंग करते वो पता है, गाना लिखा आई डोंट नो. गाना भी लिखा है. अच्छा, तो वो प्लीज कम बैक टू जियो. गाना गाने का, गाना लिखने का नहीं, ऐसा कुछ शौक वोक नहीं है मुझे. नहीं, वाह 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 वाह, एक से बढ़कर एक सवाल, कमाल. आपसे सवाल था, अरबाज और गाना जैसे पॉपुलर फेसेस को आपने लिया है, तो क्या आपको लगती है कि इस स्ट्रेटजी से आप छोटे छोटे शहरों में, गांव में अपने इस ऐप को ले जा पाएंगे? देखिए, हम लोगों का पहला मोटो है, हम लोग जो मेट्रो सिटीज़ है, मेट्रो सिटीज़ के साथ भी हम छोटा छोटा जो टाउन है, सब टाउन में हम लोग ऑडिशन कर रहे हैं. वो ऑडिशन सब टाउन में हो रहा है, एंड वहाँ से भी बंदा आएगा मुंबई में आके सर लोगों के सामने परफॉर्म करेगा, ऐसे ही होगी. बहुत सारे
इट्स अ पैन इंडिया. मेरी म्यूजिक नहीं, म्यूजिक का बहुत शौक है मुझे. मैं म्यूजिक बचपन से सुनता आ रहा हूँ एंड आई लिसन टू ऑल काइंड्स ऑफ म्यूजिक. सो म्यूजिक में आई एम प्रीटी वेल वर्स्ड. मुझे हमारे हिंदी फिल्मों के भी म्यूजिक मैंने बहुत सुना है. वेस्टर्न म्यूजिक भी मैं बहुत सुनता रहता हूँ. आई गाड़ी में जब मैं बैठता हूँ तो ट्रैवल कर रहा होता हूँ तो आई एम कॉन्स्टेंटली लिसनिंग टू म्यूजिक. घर में जब मैं आता हूँ रिलैक्स कर रहा होता हूँ तो भी मैं म्यूजिक. आई थिंक म्यूजिक फॉर मी इज़ ग्रेट फॉर रिलैक्सेशन एंड आई सिट आराम से बैठ के अपना म्यूजिक सिस्टम. और मुझे इक्विपमेंट मतलब अच्छा साउंड सिस्टम का बहुत शौक है तो आई ऑलवेज हैव अ गुड साउंड सिस्टम सो आई एंजॉय माई म्यूजिक. सॉरी कौन अगर सर ये अगर ब्यूटी कॉन्टेस्ट है, ब्यूटी कॉन्टेस्ट है तो आप समझ जाओ कि थोड़ा सा ब्यूटी पे ध्यान देना पड़ेगा. अगर ब्रेन का कंपटीशन होता तो ब्रेन का सोचते अपन थोड़ा देने का तो है ना. अरे वाह यार इसको अवार्ड दो यार. कितना क्या, क्या क्या फिर से बोल क्या मतलब पिक्चर का क्लाइमेक्स पहले ही बता देने का. अरे नहीं नहीं मैं आई एम वेरी आई एम नॉट स्ट्रिक्ट नथिंग दैट. आई हैव फन. आई विल एनकरेज द contestants. I will probably I'll see the nicer things in them, you know. Thoda sa agar mere ko critical hona hai to main thoda sa samajh ke aaram se bolunga because they are very they are young. So most of the time they are vulnerable, so you know, to make them awkward and to make them nervous is not a very cool thing. If you have to say something also you should say it in a certain way where they feel motivated and say with the right intention. And बाकी जिनको इनकरेज करना है उनको बहुत इनकरेज करो और जिनको कुछ बोलना है तो उनको थोड़ा शुगर कोटेडली थोड़ा सा प्यार से बोलो ताकि बात कन्वे हो जाए लेकिन आपने अपनी बात बोल दी उनको. अरबाज आपने का गाने सुनते हाँ मैं रोमांटिक गाने सुनता हूँ आजकल थोड़े ज्यादा. होगा जल्दी होगा होगा कुछ इन्होंने हमारे. मैं एक बात जरूर कहना चाहूँगा अरबाज जी के बारे में कि मैं तीनों भाइयों को जानता हूँ और मिलता हूँ मगर सबसे सुरीला कान इनका मुझे ऐसा लगता है. एक्चुअली बहुत ही अच्छा जजमेंट. एक्चुअली अगर ये थोड़ा सा समय मिले तो हम आपको बताते हैं. अपना ललित जी वॉज आफ्टर मतलब आस्किंग मी टू कम एंड हियर अस द म्यूजिक. तब तक हमने साजिद वाजिद को साइन कर लिया था तो उन्होंने बोला प्लीज आप मेरे भी गाने सुनिए. तो मैंने बोला यार साजिद वाजिद ऑलरेडी साइन तो इस बट आप मुझे एक चांस तो दीजिए. लेट मी जस्ट कम एंड हियर माई म्यूजिक. आई गॉट अ वेरी गुड स्टॉक ऑफ म्यूजिक. सो आई वेंट टू मीट हिम इज अ सीनियर पर्सन. आई सेड आई विल गो एंड मीट हिम. इन्होंने दो घंटे मुझे पूरा बैठ के एक से एक गाने सुनाए. तो मैंने बोला गाने बहुत अच्छे हैं लेकिन मेरी फिल्म में जो एक सिचुएशन है गाने की वो सूट नहीं करती है. मुझे इस टाइप का गाना चाहिए. अगर वो है तो आप मुझे बताइए ना. तो ये गाने बड़े खूबसूरत है बट मेरे काम के नहीं है. तो इनको एक आइडिया आ गया मेरे पास एक स्क्रैच वर्जन है एंड वो आपके पास टाइम है तो आप वो सुन लो. तो यहाँ तो पूरा ऑर्केस्ट्रा बजा रहा था वो एक स्क्रैच उनके कंप्यूटर पे था. अब आप सुनाइए. हाँ तो फिर मैंने निकला ही था मेरे पास उसका थोड़ा तो मैंने इनको सुनाया मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए. तो सुन के ये गिर गए. बोले यार ये क्या गाना है क्या वापस सुनाओ ये क्या चीज़ लाया है. तो वापस सुनाया तो उनको बहुत अच्छा लगा और उन्होंने कहा ये गाना तो करना है. सो देन जो गाने ये सुना रहे थे वो गाने फाइनल नहीं हुए. और जब मैं ऑलमोस्ट जो नहीं सुना रहे थे और मैं ऑलमोस्ट जाने वाला था मैं बोला नहीं ये गाना मुझे नहीं चाहिए. बोला एक और ऑप्शन है आप सुन लो उसको. And then I heard that song and I told him it was in one mukhda, ek hi mukhda tha. Aur uske upar kaam karna baki tha. But maine bola ye gana aap isko lock kar do. Ye gana mujhe chahiye. Ye meri situation mein perfect fit hota hai. I said ispe kaam karke isko apan work karke we will use this song. And he said done. I had to tell Sajid Wajid also ke aap item gaane pe mat kaam karna. Mujhe item gana mil gaya. Jis par humko to hum to aapki film kar rahe hain. Maine bola kar rahe hain. लेकिन मैं अभी इस गाने के आगे नहीं देखूंगा. मेरे को गाना मिल गया एंड दैट्स एग्जैक्टली हाउ ही इज डन. ओनली वन सॉन्ग इन दबंग वन द रेस्ट आर डन बाय साजिद वाजिद बट दिस सॉन्ग वाज लॉक्ड बाय आई लॉक्ड इट विद हिम. दोनों भी अच्छे रहे हिट रहे. अब तीसरे में हम लोगों को
है उसमें थोड़ा सा एक इंटरेस्टिंग है, ट्विस्ट है उसके अंदर, वो जब आपको पता चलेगा जब आएगा. वी ऑलरेडी रिकॉर्डेड दैट सॉन्ग, वी ऑलरेडी पिक्चराइज दैट सॉन्ग. मैसेज टू द इज लाइक होपफुली गेट ऑन टू द ऐप, डाउनलोड इट एंड सी द कॉन्टेंट, एंड आई एम श्योर द प्रोवाइडर्स ऑफ द ऐप आर गोइंग टू कॉन्स्टेंटली अपडेट देमसेल्व्स एंड गिव सम फ्रेश यू नो लाइक content on it so that they can enjoy and they will also promote a lot of talent. Dabang mein humne pehle jhandu tha, phir fevicol tha, to is baar bhi kuch to hoga hi. Na na hoga na, main aapko aapke kaan mein aake batata hu. thank you so much. Are you Malayal? Then why are you asking so much of that? Yes. So I'm making a debut for the first time in so many years, and I'm extremely excited because I'm doing with Mohanlal sir and Siddiqui sir, who's the director. So they are two top guys of that industry, and I had a great opportunity because when I got a call from them that they want me in the film, and then I had to go, and you know, Mohanlal sir wanted to meet me, so I went, flew, and I met him, and we discussed, and in July or August we're going to start shooting. Yeah, there is, it's actually he's like an encounter specialist who gets into the interaction with Mohanlal sir. So it's a very interesting character. Thank you guys.